Hello everyone, welcome to Unix Spark Academy. Today we will discuss 25 most asked electrical objective question with their explanation, जो कि electrical measurement and instrumentation से related है. At the end, आपको मेरा ये video पसंद आता है, तो Unix Spark Academy को subscribe करो और bell icon को press करो. तो चलिए start करते आज का ये session. Question number 1, which of the following bridges will be used for measurement of very low resistance? A. Kelvin bridge, B. Maxwell bridge, C. Wheatstone bridge, D. Hay bridge. जनरली आप लोग बात करेंगे लो रेजिस्टेंस मेजरमेंट की, तो वोल्टमीटर एमीटर मेथड, केल्विन ब्रिज मेथड एंड पोटेंशियोमीटर मेथड, दीज आर द मेथड विच मेजर द लो रेजिस्टेंस. मैक्सवेल ब्रिज इट इज यूज फॉर मेजरमेंट ऑफ मीडियम इंडक्टेंस. हे ब्रिज किसके लिए यूज किया जाता है, तो हाई इंडक्टेंस मेजरमेंट के लिए यूज किया जाता है. और व्हीटस्टोन ब्रिज जो होता है वो मीडियम रेजिस्टेंस मेजरमेंट के लिए यूज किया जाता है. तो ऑप्शन ए जो आपका केल्विन ब्रिज यहाँ पे करेक्ट ऑप्शन होगा. Question number 2, an analog ammeter is option A, an indicating instrument, B, a recording instrument, C, an absolute instrument, D, an integrating instrument. Generally, voltmeter, ammeter, wattmeter and power factor meter, these are the indicating instrument. Potentiometric recorder, magnetic tapes and memory, these are the recording instrument. And potentiometer is an absolute instrument, it is also called as a null detector. And energy meter is an integrating instrument. So आपका option A जो है यहाँ पे correct option है, an indicating instrument. And analog ammeter is an indicating instrument. Next question, question number 3, permanent magnet moving coil type instrument normally used. Option A, air friction damping, B, fluid friction damping, C, eddy current damping, D, no damping is required. जनरली अगर मूविंग आयरन इंस्ट्रूमेंट की बात करेंगे और इलेक्ट्रोडायनोमीटर इंस्ट्रूमेंट की बात करेंगे तो उसमें एयर फ्रिक्शन डैम्पिंग यूज किया जाता है. इलेक्ट्रोस्टैटिक इंस्ट्रूमेंट के अंदर फ्लूड फ्रिक्शन डैम्पिंग यूज किया जाता है और परमानेंट मैग्नेट मूविंग कॉइल इंस्ट्रूमेंट के अंदर एडी करंट डैम्पिंग यूज किया जाता है. और यहाँ पे पूछा आप लोगों को परमानेंट मैग्नेट मूविंग कॉइल टाइप इंस्ट्रूमेंट नॉर्मली यूज, सो ऑप्शन सी एडी करंट डैम्पिंग इज योर करेक्ट ऑप्शन. नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 4, द मिनिमम नंबर ऑफ वाटमीटर्स रिक्वायर्ड टू मेजर थ्री फेज थ्री वायर बैलेंस्ड और अनबैलेंस्ड पावर इज ए 1, बी 2, सी 3, डी 4. अकॉर्डिंग टू ब्लोंडेल्स थ्योरम, फॉर एन वायर सिस्टम द मिनिमम नंबर ऑफ वाटमीटर रिक्वायर्ड इज एन माइनस 1. सो फॉर अ थ्री वायर सिस्टम 3 माइनस 1 इज इक्वल टू 2, सो 2 वाटमीटर इज रिक्वायर्ड हियर. So option B is your correct option here. Next question, question number 5, an energy meter having a meter constant of 1200 revolution per kWh is found to make a 5 revolution in 75 second. The load power is option A 500 watt, B 100 watt, C 200 watt, D 1000 watt. Generally, energy meter constant is denoted by capital K is equal to number of revolution of disc divided by power into time. So put all necessary values here and then calculate power. So power is equal to 0.2 kilowatt, means 200 watt. So option C is correct here. Next question, question number 6, which one of the following thermocouple has the highest temperature measuring range? A. Copper constant ton, B. Iron constant ton, C. Alumel chromel, D. Platinum rhodium platinum. See here, these are the temperature ranges of various thermocouple. अगर आप लोग यहाँ पे बात करेंगे प्लैटिनम रोडियम प्लैटिनम की, तो इसका जो टेम्परेचर रेंज है 0 डिग्री सेल्सियस से लेके 1400 डिग्री सेल्सियस तक है, तो सबसे ज्यादा इसका टेम्परेचर रेंज है. सो ऑप्शन डी इज करेक्ट यार. नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 7, अ वाटमीटर रीड्स 30.34 वाट, द एब्सोल्यूट एरर इन द मेजरमेंट इज अ -2.22 वाट, व्हाट इज द ट्रू वैल्यू ऑफ पावर. ऑप्शन ए 32.56 वाट, बी 28.12 वाट, सी 25.45 वाट, डी नन ऑफ द अबव. जनरली एब्सोल्यूट एरर इज इक्वल टू मेजर्ड वैल्यू माइनस ट्रू वैल्यू. So put all necessary values here and then calculate true value. So true value is equal to 32.56, जो कि आपका option A यहाँ पे. So option A is correct here. Next question, question number 8, 2 meter X and Y required 40 milliampere and 50 milliampere respectively for full scale deflection. Then A, data are insufficient to comment. B, X is a more sensitive than Y. C, Y is a more sensitive than X. D, both are equally sensitive. Generally, sensitivity is inversely proportional to full scale reading. Here, full scale reading of meter X is equal to 40 milliampere. Then, uska sensitivity jo hoga, wo hoga 25 ohm per volt.
फुल स्केल रीडिंग ऑफ मीटर वाई अगर आपका 50 मिली एम्पियर है तो उसका सेंसिटिविटी होगा 20 ओम पर होल्ट. सो एक्स इज अ मोर सेंसिटिव देन वाई, क्योंकि एक्स का जो सेंसिटिविटी है 25, ये वाई के सेंसिटिविटी से ज्यादा है जो कि 20 है यहाँ पे. सो ऑप्शन बी इज करेक्ट हियर. नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 9, इन अ टू वैटमीटर मेथड ऑफ मेजरमेंट ऑफ थ्री फेज पावर ऑफ अ बैलेंस्ड लोड इफ बोथ द वैटमीटर इंडिकेट सेम रीडिंग देन द पावर फैक्टर ऑफ द लोड ए 0.5 लैगिंग, बी लेस देन 0.5 लैगिंग, सी यूनिटी, डी ग्रेटर देन 0.5 लैगिंग. फ्रॉम दिस टेबल फॉर यूनिटी पावर फैक्टर W1 इज इक्वल टू W2, 0.866 पावर फैक्टर W2 इज इक्वल टू 2W1, 0.5 पावर फैक्टर W1 इज इक्वल टू 0 एंड फॉर 0 पावर फैक्टर W2 इज इक्वल टू -W1. तो ऑप्शन सी जो है आपका यहाँ पे करेक्ट ऑप्शन होगा, क्योंकि यूनिटी पावर फैक्टर के टाइम आपका दोनों वैटमीटर सेम रीडिंग इंडिकेट करेंगे. नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 10, अ 50 वोल्ट रेंज वोल्ट मीटर हैज अ सेंसिटिविटी ऑफ 20 किलो ओम पर होल्ट. द टोटल रेजिस्टेंस ऑफ द वोल्ट मीटर ए 2.5 किलो ओम, बी 0.4 किलो ओम, सी 10 किलो ओम, डी 1 मेगा ओम. जनरली सेंसिटिविटी इज इक्वल टू रेजिस्टेंस डिवाइड बाय वोल्टेज, सो पुट ऑल नेसेसरी वैल्यूज हियर एंड देन कैलकुलेट रेजिस्टेंस. सो रेजिस्टेंस इज इक्वल टू 1 मेगा ओम. सो ऑप्शन डी इज करेक्ट हियर. नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 11, द डिफरेंस बिटवीन द इंडिकेटेड वैल्यू एंड ट्रू वैल्यू ऑफ अ क्वांटिटी इज नोन एज ए ग्रॉस एरर, बी एब्सोल्यूट एरर, सी डायनामिक एरर, डी रिलेटिव एरर. सो ऑप्शन बी इज करेक्ट हियर. एब्सोल्यूट एरर इज इक्वल टू इंडिकेटेड वैल्यू माइनस ट्रू वैल्यू. नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 12, अ मूविंग कॉइल दैट इज अ परमानेंट मैग्नेट मूविंग कॉइल एंड मूविंग आयन इंस्ट्रूमेंट कैन बी डिस्टिंग्विश्ड बाय ऑब्जर्विंग इट्स ए पॉइंटर, बी रेंज, सी स्केल, डी साइज ऑफ टर्मिनल. जनरली अगर आप मूविंग कॉइल की बात करेंगे तो उसका जो स्केल होता है वो होता है लीनियर स्केल, मीन्स यूनिफॉर्म स्केल, और मूविंग आयरन का जो स्केल होता है वो होता है नॉन लीनियर स्केल, मीन्स नॉन यूनिफॉर्म स्केल. सो ऑप्शन सी इज करेक्ट हियर. नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 13, अ परमानेंट मैग्नेट मूविंग कॉइल वोल्ट मीटर इज कनेक्टेड अक्रॉस अ सीरीज कॉम्बिनेशन ऑफ अ डीसी वोल्टेज सोर्स V1 इज इक्वल टू 2 वोल्ट एंड एसी वोल्टेज सोर्स V2 इज इक्वल टू 3 sin 40. द वोल्ट मीटर रीड्स ए 2 वोल्ट, बी 2+√3/2 वोल्ट, सी 5 वोल्ट, डी 0 वोल्ट. जनरली परमानेंट मैग्नेट मूविंग कॉइल इंस्ट्रूमेंट इज सुटेबल फॉर मेजरमेंट ऑफ डीसी और एवरेज वैल्यू ओनली, दैट इज नॉट सुटेबल फॉर एसी वैल्यू. तो परमानेंट मैग्नेट मूविंग कॉइल जो है वो सिर्फ डीसी वैल्यू को मेजर करने का काम करता है. सो ऑप्शन ए इज करेक्ट हियर, 2 वोल्ट. नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 14, द प्रेशर कॉइल ऑफ एन इंडक्शन टाइप एनर्जी मीटर इज ए हाईली रजिस्टिव, बी हाईली इंडक्टिव, सी प्योरली रजिस्टिव, डी प्योरली इंडक्टिव. जनरली अगर आप लोग वैटमीटर की बात करेंगे तो उसके अंदर जो प्रेशर कॉइल होती है वो हाईली रजिस्टिव होती है, और एनर्जी मीटर की बात करेंगे तो उसके अंदर का प्रेशर कॉइल हाईली इंडक्टिव होता है. सो ऑप्शन बी इज करेक्ट हियर, द प्रेशर कॉइल ऑफ इंडक्शन टाइप एनर्जी मीटर इज हाईली इंडक्टिव. नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 15, फ्रीक्वेंसी कैन बी मेजर्ड बाय यूजिंग ए मैक्सवेल ब्रिज, बी सेरिंग ब्रिज, सी हे ब्रिज, डी वेन ब्रिज. जनरली फॉर मीडियम इंडक्टेंस मेजरमेंट मैक्सवेल ब्रिज यूज किया जाता है, कैपेसिटेंस मेजरमेंट के लिए सेरिंग ब्रिज यूज किया जाता है, हाई इंडक्टेंस मेजरमेंट के लिए हे ब्रिज यूज किया जाता है, और फ्रीक्वेंसी मेजरमेंट के लिए वेन ब्रिज यूज किया जाता है. सो ऑप्शन डी इज करेक्ट हियर. नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 16, द पॉइंटर ऑफ एन इंडिकेटिंग इंस्ट्रूमेंट इज जनरली मेड ऑफ ए कॉपर, बी एल्यूमिनियम, सी सिल्वर, डी सॉफ्ट स्टील. सो ऑप्शन बी इज करेक्ट हियर. पॉइंटर ऑफ एन इंडिकेटिंग इंस्ट्रूमेंट इज जनरली मेड फ्रॉम एल्यूमिनियम बिकॉज ऑफ लो वेट. नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 17, 1 mA एमिटर हैज अ रेजिस्टेंस ऑफ 100 ओम, इट इज टू बी कन्वर्टेड टू अ 1 A एमिटर, द वैल्यू ऑफ शंट रेजिस्टेंस इज ए 0.001 ओम, बी 0.1001 ओम, सी 100000 ओम, डी 100 ओम. जनरली शंट रेजिस्टेंस RSH इज इक्वल टू मीटर रेजिस्टेंस डिवाइड बाय मल्टीप्लाइंग फैक्टर -1. सो फर्स्ट ऑफ ऑल कैलकुलेट मल्टीप्लाइंग फैक्टर. जनरली मल्टीप्लाइंग फैक्टर M इज इक्वल टू I डिवाइड बाय IM. I इज इक्वल टू हाउ मच हियर, I इज इक्वल टू 1 A,
IM is equal to 1 milliampere. So put all necessary value here and then calculate multiplying factor. Put this multiplying factor here and then calculate shunt resistance. So shunt resistance is equal to 0.1001 ohm. So option B is correct here. Next question. Question number 18. The AC bridge used for measurement of dielectric loss of capacitor is A. Anderson bridge, B. Sharing bridge, C. Wien bridge, D. Hay bridge. Generally, Anderson bridge जो होता है वो लो इंडक्टेंस मेजरमेंट के लिए यूज किया जाता है, शेयरिंग ब्रिज कैपेसिटेंस मेजरमेंट के लिए यूज किया जाता है, वेन ब्रिज फ्रीक्वेंसी मेजरमेंट के लिए यूज किया जाता है और हे ब्रिज हाई इंडक्टेंस मेजरमेंट के लिए यूज किया जाता है। तो कैपेसिटेंस मेजरमेंट के लिए जो आपका शेयरिंग ब्रिज यूज किया जाता है वो सेम शेयरिंग ब्रिज डायलैक्ट्रिक लॉस को मेजर करता है कैपेसिटर के अंदर। सो ऑप्शन बी इज करेक्ट हियर। Question number 19. In figure, Z1 is equal to 200 angle 60 ohm, Z2 is equal to 400 angle minus 90 ohm, Z3 is equal to 300 angle 0 ohm. Then Z4 for a bridge to be balanced is A 150 30 ohm, 400 minus 90 ohm, 600 minus 150 ohm, 300 90 ohm. Generally, in AC bridges, under a balanced condition, product of two opposite arms are equal. अगर आपका ब्रिज बैलेंस है तो ये जो अपोजिट आर्म है आपके उसका प्रोडक्ट इक्वल होगा, मतलब Z1 into Z4 is equal to Z2 into Z3, जो मैंने यहाँ पे लिखा है। Then put all necessary value here and then calculate Z4. So Z4 is equal to 600 angle minus 150 ohm. So option C is correct here. Next question. Question number 20. To increase the range of voltmeter, A. A high resistance is connected in parallel, B. A low resistance is connected in parallel, C. A high resistance connected in series, D. A low resistance is connected in series. So option C is correct here. To increase the range of voltmeter, a high resistance is connected in series. Next question. Question number 21. CRO cannot measure directly, that is without external aid. Option A, voltage, B, frequency, C, current, D, phase angle between two voltages. So option C is correct here. CRO आपका directly current measure नहीं कर सकता, voltage, frequency और phase angle CRO आप directly measure कर सकते, by using CRO आप तीनों को directly measure कर सकते, लेकिन current जो है उसको आप directly measure नहीं कर सकते by using CRO. Next question, question number 22, which of the following is an active transistor? A. Strain gauge, B. Celsin, C. Photovoltaic cell, D. Photo emission cell. Generally, अगर आप लोग बात करेंगे active transistor की, तो solar cell, photovoltaic cell, thermocouple, piezoelectrical transistor, these are the active transistor. So option C is correct here. Photovoltaic cell is a active transistor here. Next question, question number 23. A null type instrument as compared to a deflected type instrument has A. A faster response, B. A lower accuracy, C. A lower sensitivity, D. All of the above. Generally, आप null type instrument की बात करेंगे, तो it has a high accuracy, faster response, low power consumption and higher output signal. So option A is correct here, a faster response. Next question, question number 24. Kelvin double bridge is used to measure low resistance because A. There is a no thermoelectric EMF. B. Effect of contact and lead resistance is eliminated. C. Resistance variation due to temperature. D. It has a high sensitivity. So option B is correct here. Kelvin double bridge is used to measure low resistance because effect of contact and lead resistance is eliminated here. Next question. Question number 25. A standard resistance is made by filler type to eliminate A. Stray capacitance, B. Temperature effect, C. Inductive effect and D. Skin effect. So option C is correct here. Bifiller winding inductive effect कम करने के लिए use किया जाता है, जैसे capacitive effect कम करने के लिए Ayrton Perry winding use किया जाता है. So option C is correct here. A standard resistance is made bifiller type to eliminate inductive effect. So thank you everyone. I hope मेरा ये वीडियो आपको पसंद आया होगा. तो Unique Spark Academy को सब्सक्राइब करो, इस वीडियो को लाइक करो और दोस्तों के साथ शेयर करो.